फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल करने पे अगर आपके मोबाइल फ़ोन से आवाज़ नहीं जा रही है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे आना है, इसमें आपको नीचे ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने थ्री डॉट पे टैप करना है। ये पेज ओपन होता है, इसमें ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे की साइड ये स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है? अब आपको बैक पेज पे जाना है। बैक पेज पे आपको है ना एंड्रॉइड सिस्टम के इंटेलिजेंस के ठीक ऊपर आपको एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन होता है। इसके ठीक सामने भी आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। इस वाले पेज में भी आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है, तो आपको अगले पेज में नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर भी आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है? अब यहाँ पर आपको एक काम जरूर करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं जाती है, ठीक है ना? अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको है ना रीसेट लिखना है, ठीक है? आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लेकर आएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है, तो अगले पेज में आपको नीचे की साइड है रीसेट का ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में जो कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी ये प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी।